لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على عدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صلوات بيت محمد وآل محمد. یہ مہینہ جو کہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور خصوصیت کے ساتھ یہ مہینہ پیغمبر ختمی مرتبت حبیب خدا احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب ہے، اور عام مسلمانوں کے نزدیک اسی مہینے کی 12 ربیع الاول اور مذہب اہل بیت یعنی شیعہ روایتوں کے لحاظ سے 17 ربیع الاول کو حضور اس دنیا میں تشریف لائے. پیغمبر ختمی مرتبت کی ذات وہ ذات ہے کہ جیسا کہ خود پیغمبر کا ارشاد ہے، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا ہے. یعنی اول مخلوق اگر کوئی ہے تو وہ رسول اللہ کی ذات ہے. اور پھر پیغمبر نے فرمایا کہ انا وعلی من نور واحد، میں اور علی دونوں ایک نور سے ہیں. اور جب قدرت کو اس دنیا میں اپنے حبیب کو بھیجنا منظور ہوا ہے تو اس کے لیے خاص اہتمام اور خاص انتظام کیا ہے، اور اسی خاص انتظام اور اہتمام کے ساتھ اپنے حبیب کو اس دنیا میں بھیجا ہے. اور جس طریقے سے بھیجنے کے لیے ایک خاص انتظام کیا ہے، ویسے ہی جب پیغمبر اس دنیا میں تشریف لائے تو
تبلیغ کے لیے بھی، پیغام رسانی کے لیے بھی، پیغام بری کے لیے بھی ایک خاص انتظام ہے، اور اس خاص انتظام کے تحت آپ نے پیغام کو پہنچایا ہے. جیسا کہ آپ سنا کرتے ہیں کہ پیغمبر کی پوری زندگی دو حصوں میں ہے، ایک بعثت سے پہلے کی زندگی اور ایک بعثت کے بعد کی زندگی. یہ جو بعثت سے پہلے کی زندگی ہے یہ 40 سال کی زندگی ہے، اور یہ جو بعثت کے بعد کی زندگی ہے یہ 23 سال کی زندگی ہے. بعثت یعنی جب رسول اللہ مبعوث برسالت ہوئے، یعنی جس دن آپ کے اوپر پہلی وحی آئی جس کے بعد سے آپ نے تبلیغ شروع کی، اس سے پہلے کا زمانہ بعثت سے پہلے کا زمانہ کہا جاتا ہے، اور وحی کے آنے کے بعد بعثت کے بعد کا زمانہ ہے. تو بعثت سے پہلے کی زندگی 40 سال، بعثت کے بعد کی زندگی 23 سال ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ حضور 40 سال رہے ہیں لیکن ابھی آپ نے تبلیغ نہیں شروع کی، اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دینا نہیں شروع کی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ خود اپنے طور پر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں، اور انہی لوگوں کے درمیان میں، یعنی انہی مکے والوں کے درمیان میں ایک ایسا کردار، ایک ایسا اخلاق پیش کر رہے ہیں کہ جس کردار اور جس اخلاق کو دیکھ کر پورا مکہ آپ کا گرویدہ ہو گیا تھا، آپ کا عاشق ہو گیا تھا، آپ سے محبت کرنے لگا تھا. اور جب بھی پیغمبر مکے کی کسی گلی سے گزرتے تھے تو عالم یہ تھا کہ کوئی رسول اللہ کا نام نہیں لیتا تھا، محمد کہہ کے نہیں پکارتا تھا، بلکہ جب پیغمبر کی مکے کی کسی گلی سے گزرتے تھے تو لوگ کہتے تھے کہ دیکھو صادق جا رہا ہے، لوگ کہتے تھے کہ دیکھو امین جا رہا ہے. اور 40 سال تک پیغمبر نے اس طریقے سے اپنی امانت داری اور اپنی صداقت کا سکہ مکے والوں کے دلوں میں بٹھالا ہے، اور اس طریقے سے آپ نے اس اپنی صداقت اور امانت داری کو نقش کر دیا. اور جب 40 سال کے بعد جب پروردگار عالم کی طرف سے حکم ہوا ہے، پہلی وحی آئی ہے اور آپ نے تبلیغ شروع کی ہے، پہلے گھر والوں کی تبلیغ کی، گھر والوں کے بعد پھر شہر والوں کی اور عام تبلیغ شروع کی، تو وہاں کے اوپر آپ دیکھیے کہ جو فائدہ پیغمبر کو اس زندگی کا ہوا وہ کیا ہوا کہ جس وقت تبلیغ شروع کی ہے تو اب 40 سال تک جو لوگ کہہ چکے ہیں کہ آپ سچے ہو، آپ ایماندار ہو، آپ کبھی غلط بولتے ہی نہیں ہو، اب آپ کبھی غلط کہتے ہی نہیں ہو، اب حضور کہہ رہے ہیں کہ کہو اللہ ایک ہے. اب اللہ کے ایک ماننے کا مطلب یہ ہے کہ یعنی جتنے بھی وہ دوسرے خداؤں کو مان رہے ہیں ان کو چھوڑے تب اللہ کو ایک مانے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیسے کہیں غلط ہو، اس لیے کہ اب تک کہتے آئے کہ تم نے ہمیشہ سچ بولا ہے، اب تک کہتے آئے کہ تم نے ہمیشہ امانت داری سے کام لیا ہے، کبھی خیانت کی نہیں ہے. لہذا مکے والوں کے سامنے ایک عجیب کشمکش کی کیفیت تھی کہ وہ اس تبلیغ کے مقابل میں یا پیغمبر کی اس آواز کے مقابل میں کیا کہیں، کیا کریں، سمجھ ہی نہیں پا رہے تھے وہ. اور اگر آپ دیکھیں ان کی جو مخالفتیں ہیں تو اس سے خود اندازہ ہوتا ہے کہ جیسے کوئی ایک بوکھلایا ہوا انسان کہ اس کے کچھ سمجھ میں نہ رہا ہو، کبھی پتھر مار دیا، کبھی کانٹے بچھا دیے، کبھی گالی دے دی، کبھی تہمت لگا دی، کبھی الزام لگا دیا، کبھی مار دیں گے، کبھی کب نکال دیں گے. بالکل یہی کیفیت آپ کو ملے گی مکے میں.
और ये बौखलाहट काहे की थी? बौखलाहट इसी की थी कि 40 साल तक तो हमने इनको सच्चा कहा है, 40 साल तक तो हमने इनको अमानतदार कहा है, आज कैसे कहते कि तुम गलत कह रहे हो, आज कैसे कहते कि तुम खयानत कर रहे हो। लिहाजा ये जितनी भी चीजें पैगंबर के सामने हो रही थी, ये सब मक्के वालों की बौखलाहट में हो रही थी कि उनको समझ नहीं आ रहा था कि करें क्या इस तबलीग के मुकाबले में। हालांकि सबसे आसान बात थी, अगर थोड़ी सी भी अक्ल इस्तेमाल करते तो बिल्कुल आसान था कि जो कुछ पैगंबर, जो अगर तुमने 40 साल तक सच्चा माना है तो आज भी तुम सच्चा मान के वही मान लो कि जो पैगंबर मनवा रहे हैं। एक सलावात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और ये वही कबूल कर लेते कि जो पैगंबर कह रहे थे, खत्म था मामला, उसमें परेशानी की और बौखलाहट की बात ही नहीं थी। लेकिन बातिल का मिजाज हमेशा जिद होता है, बातिल के मिजाज में हठधर्मी होती है। बातिल जानता है कि मुकाबिल हक है, सच है, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी अपने रास्ते को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता है, अपने अकीदे और अपने नजरिए को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता है। बस यही सूरत और यही चीज मक्के में भी थी, पैगंबर के मुकाबले में। पैगंबर के मुकाबले में जितने भी अफराद थे सब जानते थे कि क्या सही है क्या गलत है, इसलिए कि पैगंबर ऐसे ही कुरान की आयतें नहीं पढ़ रहे थे और सिर्फ अल्लाह की वहदानियत की तरफ दावत नहीं दे रहे थे, बल्कि पैगंबर बाकायदा दलीलें दे रहे थे। पैगंबर के पास दलील थी कि अगर अल्लाह एक है तो क्यों एक है, जबकि मुकाबिल के पास कोई दलील नहीं थी कि अगर वो कई खुदा को मान रहे हैं तो क्यों मान रहे हैं, उनके पास कोई दलील नहीं थी। हां, पैगंबर से अगर सवाल होता कि भाई अल्लाह एक है कैसे एक है, तो पैगंबर के पास दलील थी और खुद कुरान ने वो दलीलें दी हैं। जो कुरान के दलील देने का मतलब ही ये है कि पैगंबर उनके सामने वो दलीलें पेश कर रहे थे, भाई वही जैसे जैसे वही आती रहती थी, हुजूर आयतें पढ़ते रहते थे, उनको सुनाते रहते थे। तो कुरान में दलीलों का मतलब ही ये है, लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता, अगर अल्लाह के अलावा कोई और माबूद होता, कोई और खुदा होता तो फसाद पैदा हो जाता, इख्तिलाफ हो जाता। और ये फसाद पैदा ना होना, इख्तिलाफ ना होना इस बात की दलील है कि अल्लाह एक है। मुकाबिल तुम्हारे पास क्या दलील है? कोई दलील नहीं, खामोशी। उनके पास क्या दलील है? उसके मुकाबले में पत्थर, कांटे, गालियां, तोहमत, इल्जामात, धमकियां। जबकि पैगंबर के पास दलील थी, पैगंबर जो कुछ गुफ्तगू कर रहे थे, जो बात कर रहे थे, जो पैगाम पहुंचा रहे थे, वो पैगाम दलीलों के साथ पैगाम पर पहुंचा रहे थे। चुनांचे यही वजह है कि जैसे जैसे पैगंबर के कदम आगे बढ़ते रहे और इस्लाम का दायरा फैलता रहा, यहां तक के जब इन मक्के वालों ने देखा कि अब ये तबलीग रुक नहीं रही है तो अब किया क्या जाए, तो पैगंबर की जान ले लेने के दर पे हो गए। और जैसे ही पैगंबर को कत्ल का इरादा किया है इन्होंने, और कत्ल के इरादे से पैगंबर के बैतुश्शरफ की तरफ बढ़े हैं, अल्लाह ने अपने हबीब को आगाह किया, ए मेरे हबीब, आप इसी वक्त मक्के से हिजरत कर जाइए और अपने बिस्तर पर अपने भाई अली को सुला दीजिए। और पैगंबर ने यही किया, चुनांचे आप मक्के से मदीने तशरीफ ले आए। और मदीने में आने के बाद भी पैगंबर खत्मी मर्तबत को सुकून नहीं लेने दिया इन कुफ्फार मुशरिकीन मक्का ने, बल्कि वो मुजाहिमतें और मुखालफतें कि जो अब तक मक्के में हो रही थी, वो सारी मुजाहिमतों के साथ, मुखालफतों के साथ ये मदीने तक आ गए। अभी तक तो ये था कि हुजूर अकेले होते थे, कोई पत्थर मारता था, कोई कांटे बिछाता था, कोई गाली देता था, और अब ये हालत है कि पूरा लश्कर लेकर आ गए और बद्र, उहद और खंदक जैसी बड़ी बड़ी जंगें इन्हीं कुफ्फार मुशरिकीन मक्का से हुई हैं। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, जैसे जैसे पैगंबर के कदम आगे बढ़ते गए, वैसे वैसे इस्लाम का दायरा और फैलता चला गया।
और इस्लाम की शान और शौकत में और इजाफा होता चला गया। चुनांचे अब जाहिर सी बात है कि जब पैगंबर मदीने आए हैं और आपको इन जंगों से कुछ थोड़ी सी फुर्सत मिली, थोड़ा सा आपको इत्मीनान मिला, तो अब जाहिर सी बात है कि देखिए कोई भी दुनिया में तहरीक हो, कोई भी इनकलाब हो, जितना ज़्यादा तहरीक चलाने वाले को और जितना ज़्यादा तहरीक चलाना या इनकलाब लाना मुश्किल है और इनकलाब लाने वाले को जितनी ज़्यादा उस तहरीक और इनकलाब की लाने की फिक्र होती है, उससे कहीं ज़्यादा उसके बचाने की फिक्र होती है कि चलिए तहरीक तो चल गई, इनकलाब तो आ गया, हमने अपना पैगाम तो पहुंचा दिया, लेकिन ये बचेगा कैसे। और इसी के तहत पैगंबर खत्मी मर्तबत ने गदीर के मैदान में 120,000 के मजमे में फरमाया था, इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इकरती, मैं तुम में दो वसनी चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब कुरान और दूसरे मेरे अहले बैत। जब तक तुम इन दोनों से वाबस्ता रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। और देखो ये दोनों एक दूसरे से अलग नहीं होंगे जब तक कि मेरे पास हौज़े कौसर पर पहुंच न जाए। बस पैगाम हुजूर ने पहुंचा दिया और इसी पैगाम के पहुंचाने से पहले आपने पैगाम और दिया था, और वो पैगाम क्या था, और वो मुसलमानों को मुखातब करके हुजूर ने बताया था कि देखो अनकरीब मैं तुम्हारे दरमियान से रुखसत होने वाला हूं, बहुत जल्द तुम्हारे दरमियान से उठ जाने वाला हूं। और वो कुफार और मुशरकीन कि जिन्होंने इस्लाम की नकाब किसी मसलहत के तहत अपने चेहरे के ऊपर लगा ली थी और अगरचे वो पैगंबर की तबलीग को कबूल नहीं करते थे, लेकिन ये जानते थे कि पैगंबर सच्चे हैं, आज भी वो पैगंबर को सच्चा मान रहे थे। और जब पैगंबर ने कहा कि मैं बहुत जल्द दुनिया से रुखसत हो जाने वाला हूं, तो उनको यकीन था कि पैगंबर ने कहा है कि मैं बहुत जल्द दुनिया से जाने वाला हूं, लिहाजा ये चले जाएंगे। लिहाजा यही वजह है कि पैगंबर के इस ऐलान के बाद, यानी ऐलान गदीर के बाद, जो दुश्मनों की या यूं कहूं कि मुनाफिकों की साजिशें थी वो तेज हो गई। और जैसे ही हुजूर की आंख बंद हुई, बस हुजूर की आंख बंद होते ही उसी प्लानिंग के तहत और उसी साजिश के तहत पैगंबर के इंतकाल के बाद उम्मत पैगंबर को उस रास्ते से कि जो पैगंबर ने बताया था उससे हटा दिया गया और एक अलग रास्ते के ऊपर लगा दिया गया। अब आज हम ये उम्मत मुस्लिमा में जितने भी इख्तिलाफ, इफ्तराक, बेराह रवी, इनहराफ, गंदगियां, खराबियां देख रहे हैं, ये उसी राह से बेराह होने का नतीजा है कि अगर उस रास्ते के ऊपर उम्मत रहती कि जो रास्ता रसूल ने गदीर में बताया था, तो कभी मुसलमान इस तरीके से जलील ना होता और राह से बेराह ना होता और ये भटकता नहीं, ये गुमराह ना होता। लेकिन आज ये जितनी भी गुमराहियां और जितनी बेराह रवि है, ये उसी रास्ता भटकने के नतीजे में है कि जो पैगंबर के पास बाद उम्मत रास्ता भटकी। और अब जाहिर से बात है जब उम्मत रास्ता भटकी तो उम्मत को यह भी खबर ना रही कि कौन पैगंबर की आल है और कौन पैगंबर के असहाब हैं, वो ये भी फर्क नहीं कर पाए कि पैगंबर की आल कौन है, पैगंबर के असहाब कौन है। ना तो पैगंबर के वाकई जो आल थी उनको वो मकाम दे पाई, न पैगंबर के वाकई जो असहाब थे उनको वो मकाम दे पाए। गौर कीजिएगा जुमले के ऊपर, मुसलमान खाली जबान से कहता है कि हम सहाबा को मानते हैं, सहाबा को मानते हैं, सहाबा को मानते हैं, वरना आप तारीख को उठाकर देख लीजिए जो मैंने अर्ज किया आपकी खिदमत में,
कि ये उम्मत ऐसी बहकी और ऐसी भटकी कि ना इनको आल का पता चला ना असहाब का पता चला, और ना आल का एहतराम हुआ ना असहाब का एहतराम हुआ। आल को भी अजियतें दी, असहाब को भी अजियतें दी। आप कहेंगे लीजिए साहब क्या बयान कर रहे हैं, आइए इसी पर मैं अपनी बात को तमाम किए देता हूं। आप सबसे सवाल है कि जनाब अबू जरे गफारी असहाबी सहाबी थे कि नहीं थे? जनाब अबू जरे गफारी सहाबी थे कि नहीं थे? और किसी से कम नहीं थे। पैगंबर का ऐसा सहाबी कि जिसके लिए खुद पैगंबर ने फरमाया कि अबू जर से ज्यादा सच्चे का बोझ जमीन ने नहीं उठाया है। और वही पैगंबर का सहाबी किस आलम में दुनिया से रुखसत हुआ है? क्या रब से अपनी खुशी से कहे थे जनाब अबू जर? अपना घर छोड़ना किसी को अच्छा नहीं लगता। घर और अपना वतन छोड़ के मैदानों और बियाबानों में रहना किसी को पसंद नहीं है। जनाबे अबू जर को मक्के से दरबदर किया गया, मदीने से दरबदर किया गया, मदीना छुड़वाया गया। जनाबे अबू जर जिस वक्त रब्जा पहुंचे हैं तो आपकी बेटी आपके साथ थी। जिस वक्त इंतकाल का वक्त आया कहा बेटी देखो सरे राह खड़ी हो जाना, और अगर कोई काफिला आए तो उस काफिले से कहना कि पैगंबर का सहाबी दुनिया से चला गया है, पैगंबर का सहाबी दुनिया से रुखसत हो गया है। कहते जनाबे अबू जर ने वसीयतें की और वसीयतें करने के बाद आप मक्के की तरफ यानी जो हालत इंतजार में सूरत बताई गई है आप उस तरीके से आप लेट गए, अपना रूह मुबारक अपना चेहरा मक्के की तरफ करके खाने काबा की तरफ करके आप लेट गए सीधे। और अभी कुछ वक्त नहीं गुजरा था कि जनाब अबू जर इसी रब्जा में दुनिया से रुखसत हो गए। अब जब जनाब अबू जर दुनिया से रुखसत हुए तो बेटी सरे राह आके खड़ी हो गई, देख रही है कोई नजर नहीं आता। वाकयन क्या गुजर गई होगी जनाब अबू जर की बेटी के ऊपर, आलम गुर्बत मुसाफिरत, कोई अजीज पास नहीं, कोई दोस्त हाल पूछने वाला नहीं, अकेली बेटी सरे राह खड़ी है। इसी दरमियान देखा कि एक काफिला चला आ रहा है। अबू जर पैगंबर के सच्चे सहाबी थे, खुद मौला ने चलते वक्त भी कहा था अबू जर घबराना नहीं, काफिला आएगा और तुमको दफन करेगा। जनाब अबू जर की बेटी खड़ी हुई है और इसी दरमियान देखा कि काफिला चला आ रहा है। अब जो काफिला करीब आया तो अबू जर की बेटी आवाज दे रही है, काफिले वालों सहाबी रसूल दुनिया से रुखसत हो गया है, कोई कफन देने वाला नहीं है, कोई कब्र में उतारने वाला नहीं है, कोई दफन करने वाला नहीं है, आके सहाबी को दफन कर दो, आके सहाबी को कफन दे दो। वो कहते हैं कि ये काफिला जो आ रहा था ये लश्कर और काफिला किसी और का नहीं जनाबे मालिक अश्तर का था, और जनाबे मालिक अश्तर इसमें थे। जैसे ही मालिक ने देखा अरे ये तो अबू जर है, ये तो अबू जर है। बस एक मरतबा अबू जर को कहते हैं कि रब्जे में गुस्ल भी दिया, कफन भी पहनाया, बड़े एहतराम से कब्र में उतारा, और अबू जर की बेटी को करीब बिठाल के तसल्ली भी दी, दिलासा भी दिया, सर पे हाथ भी फेरा। हाँ हाँ दुनिया का यही दस्तूर है कि जब दुनिया से कोई रुखसत हो जाता है तो बच्चों को तसल्ली दी जाती है, बेटियों के सरों पे हाथ फेरा जाता है। अगर दुनिया में कहीं दस्तूर बदला हुआ नजर आया है तो ये करबला का मैदान है। जैसे ही फजाए करबला में आवाज गूंजी अला कतल अल हुसैन व करबला,
अरे कोई न था कि जो सकीना को तसल्ली देता, कोई न था कि जो सकीना को दिलासा देता। अरे कैसी तसल्ली और कैसा दिलासा, कोई तमाचे लगा रहा था, कोई कानों से गोशवारे उतार रहा था। सकीना दला जला हुआ दामन मक्तल की तरफ चली जा रही थी और मक्तल से एक आवाज आ रही थी, इलैया इलैया या सुकैना, ए मेरी बच्ची आ जा मेरे पास। अला लअनतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन सयालमु अल्लज़ीना ज़लमु अय्यमुन क़लबियन क़लबून بحق الزهراء وأبيها وبعالها وبنيها باري لها شب جمعة شب مغفرت شب رحمت شب دعا شب مناجات ہم سب تیرے گنہگار اور خطاکار بندے ہیں یا اللہ ہم سب کو معاف فرما معبود ہماری غلطیوں اور خطاؤں سے درگزر فرما ہماری توفیقات میں اضافہ فرما ہر قسم کی معصیت مخالفت خیانت سے بچنے کی قوت طاقت اور توفیق عطا فرما پرچم اسلام کو سربلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع امریکہ اسرائیل آل سعود اور ان کے تمام ہم نواؤں کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما ان کے مکر اور ان کے ہیلوں سے اسلام اور شیعت کی حفاظت فرما بار الہ جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما جو دنیا سے رخصت ہو چکی ان کی مغفرت فرما بار الہ اس بلا سے اس وبا سے سب کو نجات عطا فرما معبود وارث امام حسین مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما ہمارے کردار سے ہماری رفتار و گفتار سے ہمارے امام کے قلب کو راضی اور خوشنود فرما ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما وَتَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ